क्या आप जानते हैं, चीन में एक ऐसी वाटरफॉल है जो देखने में बिल्कुल रियल लगती है, लेकिन जैसे ही पानी नीचे गिरता है वह तुरंत गायब हो जाता है। जी हाँ, इसे डिसअपियरिंग वाटरफॉल कहा जाता है। ये हेनान प्रोविंस के जेंगजो सिटी के एक पार्क में बना है। यह नेचुरल वाटरफॉल नहीं है, बल्कि एक मैन मेड वाटरफॉल है। पानी ऊपर से नीचे गिरता है और नीचे आते ही हिडन ड्रेन सिस्टम के थ्रू रिसाइकल हो जाता है। इस वजह से लोग पानी को छू भी नहीं पाते। रात को जब लाइट्स जलती हैं तो और भी ज्यादा मैजिकल दिखाई देता है। ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।